दीदी कैबिन क्रू इंटरव्यू में बहुत सुंदर सुंदर लड़कियां आती हैं तो मुझे अंडर कॉन्फिडेंट फील होता है कि मेरा इंटरव्यू क्लियर नहीं हो पाएगा। तो आज हम आपके इस सवाल या कंप्लेन का आंसर करेंगे। आप मुझे एक बात बताइए, हम कौन सी सदी में जी रहे हैं? इस दुनिया में आपसे और मुझसे सुंदर लड़कियां हैं, ये बात हमें भी पता है और आपको भी पता है। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि हम इतनी सी चीज को लेके अंडर कॉन्फिडेंट फील करना शुरू करें और अपना इंटरव्यू ना दें। सुंदर दिखना और पॉइज्ड होना लिटरली आपकी ट्रेनिंग का 10% पार्ट भी नहीं होता है। ऑफ कोर्स दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज चेंज हो जाती हैं। कैबिन क्रू बनने का असली मतलब ये होता है कि अगर 35,000 फीट पे किसी भी तरह की इमरजेंसी हुई तो आप इतना कॉन्फिडेंट हैं कि आप पैसेंजर्स को 90 सेकेंड्स के अंदर इवैक्यूएट कर पाएंगे या इमरजेंसी सिचुएशंस हैंडल कर पाएंगे। तो अगली बार किसी सुंदर लड़की को देख के आपको अंडर कॉन्फिडेंट फील नहीं होना चाहिए। आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो आफ्टर दिस। ओके, बाय।